हेलो दोस्तों, हम वर्तमान जा रहे हैं। हम समराला चौक आ चुके हैं। अब हम घूमेंगे, मस्ती करेंगे। ये मैं हूँ, ये मेरे कमीने दोस्त है और हम लेने जा रहे हैं। ATM से कैश करेंगे, मेरे पैसे ने। ये देखिए हम आ चुके हैं दोस्तों, वर्तमान मेला। ये देखिए झूला कितना ब्यूटीफुल नजर आ रहा है दोस्तों। तो गाड़ी हम जा रहे हैं खड़ा के दोस्तों। इसके बाद चलेंगे हम घूमने, एक एक झूले के बाद, और आपको दिखाएंगे कहाँ कहाँ जा रहे हैं घूमने। ये लग रहा है केस, ये रहा अरबाज और ये रहा मेला और ये हम सारे। देखिए दोस्त क्या नजारा है मेरे का। ये अरबाज, ये राकेश। टाइम देखे दोस्तों कितना हो गया, 9:05 हो गया। ये देखिए इस बच्चे को मिक्की माउस पर झूलने के लिए बेताब है, और इसको देखिए फोटो खींचने के बेताब में। वो देखिए ट्रेन दोस्तों, चले ट्रेन पे ना बोलता है। कौन सी ट्रेन है, कौन सी ट्रेन है? दोस्तों हम इसके अंदर जा रहे हैं, तो देखते हैं कैसा लगता है अंदर जाके। थोड़ा डर तो लगेगा, पर टिकट कटा लिया, अब रहेंगे तो जाए नहीं, अब जाएंगे जरूर हम। देखिए भूत बंगला है, बाहर से भूत बंगला, अंदर तो पता नहीं कैसा होगा, जाके बाद पता चलेगा। ठीक है चलते हैं दोस्तों। पहले दोस्तों बड़ी घबराहट हुई यार, भूत बंगला में जाकर बहुत घबराहट हुई है, तो डर नहीं पाया, पर हम तो मारा भी चाहते हैं। हेलो दोस्तों, तो चलो चलते हैं अगले झूले पर झूले, देखते हैं कौन सा पसंद आता है इन सबको। जो झूला पसंद आएगा उस पर झूलेंगे हम, उसके बाद देखेंगे तो हम कुछ खाए पिएंगे, उसके बाद घर निकलेंगे। ओके ये टेडी बेयर तो यहाँ पे अलग ये सिंग ले रहा है। देखिए जिसको अपने दाम पे नहीं मिला तो दुकानदार से बहस कर रहा है। देखिए कहता 10 रुपए का है, कहता है 5 रुपए चाहिए मेरे को। टिकट कटवा रहे हैं।
तो चलते हैं, अब इस पे घूमेंगे। देखिए इतना बड़ा झूला है, टिकट 50 रुपये है। दोस्तों हम बैठने जा रहे हैं झूले पे। काफी बड़ा झूला है दोस्तों।